हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जय राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। तो देखिए, आपकी टाइपिंग हुई है अभी। बहुत से पोस्ट कोड थे जिनकी टाइपिंग हुई है आपकी। उनका रिजल्ट कब आएगा, उससे पहले बात करें 51/13 और 19/15 का रिजल्ट कब तक आएगा। तो देखिए, इसके बारे में अभी कोई ऑफिशियली नोटिस नहीं आया है, ना ही कोई अभी ऑफिशियली इन्फॉर्मेशन मिली कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा। जैसे ही कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको ज़रूर बताया जाएगा। 51/13 और 19/15 की टाइपिंग होनी है, लेकिन कुछ कैंडिडेट्स पकड़े गए थे। जैसा कि नोटिस आया था 2 नवंबर को 51/13 में फ्रॉड कैंडिडेट्स पकड़े गए थे। हो सकता है अभी चेकिंग ही चल रही हो, इसलिए रिजल्ट डिले हो चुका है। अब इलेक्शन है तो स्टाफ थोड़ा बिजी हो चुका है। देखते हैं कब तक रिजल्ट आएगा। जैसे ही रिजल्ट की कोई अपडेट मिलेगी आपसे सबसे पहले शेयर की जाएगी। अब बात करें टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट कब आएगा आपका। तो देखिए, टाइपिंग अब आपकी 10 ग्रेड 4 LTC मेडिकल रिकॉर्ड क्लर्क और भी थे पोस्ट कोड जिनकी अभी टाइपिंग हुई है आपकी। तो देखिए, मार्च से आपका रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाएगा। मार्च मिड से आपके रिजल्ट है वो आने स्टार्ट हो जाएंगे टाइपिंग के। टाइपिंग का रिजल्ट भी आपका DSSC की ऑफिशियल साइट पर ही आएगा। वहाँ से आप लॉगिन करके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो। तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। थैंक यू सो मच।